माइक्रोवेव चल रहा था लेकिन गर्म नहीं कर रहा था। तो हमने सबसे पहले इसको चेक किया, फ्यूज उड़ा हुआ था, लेकिन फ्यूज क्यों उड़ा ये भी देखना था। फिर हमने इसका मैग्नेट्रॉन चेक किया, उसके बाद कैपेसिटर चेक किया और कैपेसिटर भी ख़राब था। कैपेसिटर शॉर्ट होने के कारण ही फ्यूज उड़ा है, क्योंकि फ्यूज उड़ने का कारण भी तो कोई ना कोई होता है, इसका फ्यूज उड़ता नहीं। तो हमने कैपेसिटर भी चेंज कर दिया और फ्यूज चेंज कर दिया, और अब देखा हमने, अब इसमें गर्म पानी हो गया, बिल्कुल ठीक हो गया। दो चीज़ शॉर्ट थी इसमें, एक कैपेसिटर और दूसरा फ्यूज।